Shakti, Islamic Educational and Research Organization ki Women Speaking President, Mother Nazma Shams, khud tashreef farmaye hain. Aaj hum aapse ek bahut hi ahem mauzu par guftugu farmane wali hain. Aaj ke program ka aagaaz karne se pehle, main Nusrat ko tilawat-e Quran Pak ke liye daawat deti hoon. Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا किसको अपना रोल मॉडल बनाएं, किसको हम इंस्पिरेशन लें, क्या सानिया मिर्जा हो सकती हैं?
सकते हैं जैसे इस बात को जानने के लिए और अपनी परेशानी दूर करने के लिए मैं आईआर के से आप उनको खुद ही गुजारिश करती हूँ कि वो यहाँ आके हमारी परेशानियों को दूर करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والصلاه والسلام على رسوله الكريم وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل من الصالحات من ذكر او انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ایمیو کی میری عزیز بہنوں میں آپ سبھی کا خیر مقدم کرتی ہوں اسلامی طریقے سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلامتی رحمت اور برکت آپ سب پر ہو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میرے آج کی اس گفتگو کا موضوع ہے ہم خواتین کی آئیڈیل کون یا رول ماڈل فار دا وومن بٹ ہو یہ ہم خواتین ہم لیڈیز گرلز کے بیچ ایک بہت امپورٹنٹ سوال ہے بہت خاص سوال ہے کہ ہم اپنا رول ماڈل کس کو بنائیں اور ہم خواتین یا ہمارا رول ماڈل سے مراد مسلمات اور مومنات ہے یعنی مسلم خواتین مسلم لیڈیز گرلز اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اپنا رول ماڈل کس کو بنائیں اور ہمارے رول ماڈل ہونے کے لیے کون پوری طرح سے سوٹ کرتا ہے کیا وہ کیٹرینہ کیف ہے یا پھر جولیا روبرٹس سروج خان کوئین الیزابیتھ جیسا کہ بہن نے کہا ثانیہ مرزا یا پھر کوئی اور آپ گرلز کے رول ماڈل کون ہیں کیا آپ شیئر کرنا چاہیں گی یہ سن لو آپ ہم سے شیئر کرنا چاہیں گی کہ آپ نے اپنا رول ماڈل کس کو بنایا ہوا ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہن نے کہا ماشاء اللہ حضرت ہم کو یہ جاننے کے لیے کہ کیا ہمارے لیے ڈوز ہیں کیا ڈونٹس ہیں اس کے لیے ہمیں پڑھنا چاہیے قرآن مجید ہم کو اپنا رول ماڈل کس کو بنانا ہے اس کے لیے ہمیں کنسلٹ کرنا چاہیے قرآن مجید قرآن مجید نے ہم کو بتایا ہے کہ ہمارا رول ماڈل کون ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 21 میں لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک ہمارے رسول میں اللہ کے رسول میں آپ کے لیے عمدہ نمونہ موجود ہے یعنی وہ آپ کے لیے رول ماڈل ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لیے اسوہ بنایا نمونہ بنایا رول ماڈل بنایا کہ ہم سارے ڈوز اور ڈونٹس ان سے دیکھیں کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے ان سے دیکھیں جب بات اسپیشلی ہم لیڈیز گرلز کی ہوتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و سنت میں بس ایک کونا خالی رہ جاتا ہے جو پورا نہیں ہو سکتا ورنہ الحمدللہ ہمارا پولیٹیکل سسٹم کیا ہونا چاہیے ہمارا فائنینشیل سسٹم کیا ہونا چاہیے ہمارے کھانے کے کیا آداب ہونا چاہیے ہماری میٹنگز کیسی ہونا چاہیے ہماری ملاقاتیں ٹوائلٹ جانے کا طریقہ ایوری تھنگ الحمدللہ مینشنڈ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں وہاں سے ہم دیکھ سکتے ہیں ہر ایک چیز بس ایک کونے کی جگہ خالی رہ جاتی ہے وہ یہ کہ ہم ایک بہترین بیٹی کیسے بنے ایک اچھی بیوی کیسے بنے ایک ماں اور ایک اچھی بہن کیسے بنے اگر ہم اس کے لیے سیرت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و سنت سے دیکھنا چاہیں اسوہ نمونہ تو ہمیں یہ چیز نہیں ملے گا کیونکہ ایک مرد نبی کے لیے یہ ناممکن ہے کہ وہ عورت بن کر دکھائے کہ ہمیں کیسے اور کیا کرنا ہے لیکن گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم کو لیڈیز گرلز بنا کے ہی نہیں چھوڑ دیا ہے کہ ہمارا کوئی رول ماڈل ہی نہیں رکھا اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی انتظام کیا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورۃ من النساء اے نا
कर दिया गया, उनको सख्ती और तंबीह कर दी गई, यहाँ तक कि उनकी कोई भी गुनाह की दोहरी सजा की वाइस सुनाई गई। अल्लाह ताला फरमाते हैं अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 30 और 31 में कि ऐ नबी की बीवियों, अगर तुम में से किसी ने कोई नाशायस्ता हरकत की तो तुमको दोहरा अजाब है, दोहरी सजा है, और अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल की फरमाबरदारी करती रहोगी तो तुम्हारे लिए अजर भी दुगना है। तो अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को खास बना दिया, उनको नेक काम करेंगे तो उनके लिए दोहरा अजर, लेकिन अगर कोई गलती सरजद हो गई तो दुगनी सजा भी, क्योंकि जब इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है तो उसके लिए उसकी जिम्मेदारियां भी बढ़ जाती हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी बढ़ जाती हैं। तो हमें देखना चाहिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां कैसी थीं, और साथ में बनाती मुताहरात यानी बेटियां, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां कैसी थीं, तो हम एक बेहतरीन बेटी इंशाल्लाह बन सकेंगे। आइए अब हम एक एक करके एनालाइज करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां बेटियां या कुरान मजीद ने जिन ख्वातीन का जिक्र किया वो कैसी थीं, और क्या वो हमारे लिए सूटेबल हैं आज के इस दौर में भी, हम उनको रोल मॉडल बना सकते हैं या वो आउटडेटेड हो चुके हैं। सबसे पहले बात करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे प्यारी बीवी हजरत खदीजा, खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बीवी थी जिनसे आप इतनी मोहब्बत करते थे कि जब तक हजरत खदीजा रही हयात में तब तक आपने दूसरा निकाह नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे इंतहाई मोहब्बत थी और वो बेहतरीन बीवी का किरदार उन्होंने पेश किया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गमगुसार थी, गम के वक्त में उनके हम सफर थी, उनके गम को कम करने वाली थी। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी एक हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरा कोई गम ऐसा ना था, कोई परेशानी ऐसी ना थी जो खदीजा से शेयर करके कम ना हो जाती। जब मैं कुफार की लायानी बातों से मैं परेशान होता तो मैं खदीजा के पास जाता और खदीजा कहती या रसूलुल्लाह, क्या कोई ऐसा भी रसूल आया है जिसकी लोगों ने मजाक ना उड़ाया हो, तो आप परेशान मत होंगे। शौहर की तकलीफ दूर
और उल्टा सीधा जवाब देती है, जिससे कि शोहर को घर में आके कोई राहत नहीं मिलती। तो हजरत खदीजा जैसा किरदार और अखलाक पेश करना चाहिए कि अपने अच्छे अंदाज अच्छे अखलाक की वजह से शोहर की सारी परेशानियां दूर हो जाती। और इस तरह से कई जगह पर हजरत खदीजा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज्यादा सपोर्ट किया। और फिर वो मोहब्बत क्यों ना हो जाए जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थी हजरत खदीजा से। और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा वो अपने आप को बहुत खुशनसीब महसूस करती थी। और जब उनकी वफात हो गई तो भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दूसरी बीवियों से उनकी बातें शेयर किया करते थे। एक मरतबा ऐसा ही हुआ, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से बहुत देर से हजरत खदीजा की तारीफ कर रहे थे। लिखा हुआ है मुस्नद अहमद जिल्द नंबर 5 पेज नंबर 118 में। तो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, या रसूलल्लाह, आप कुरैश की बूढ़ियों में से एक बूढ़ी जिसके होंठ लाल थे और मरे हुए कर्सा हो गया, आप उसकी इतनी देर से तारीफ किए जा रहे हैं? अल्लाह ने तो आपको उससे बेहतर बीवियां अता की हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सख्ती में जवाब दिया कि आयशा, खदीजा मेरी वो बीवी थी, जब लोगों ने मेरा इनकार किया तो वो मुझ पर ईमान लाए, जब लोग मुझे झुठला रहे थे तब उन्होंने मेरी तस्दीक की, जब मुझे लोग अपनी इमदाद से रोक रहे थे तब उन्होंने अपनी जान से अपने माल से मेरी मदद की। तो जब बीवी ऐसे कोऑपरेटिव हो तो शोहर क्यों ना इतनी मोहब्बत करे, क्यों ना मोहब्बत करे। एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान हाल थे और गम की हालत में बैठे हुए थे। तब हजरत खदीजा ने जब सबक पूछा तो फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि उनको माल की जरूरत है। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा बोलती है फला इब्न फला को बुला लाइए। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के उन खास लोगों को बुलाकर लाते हैं तो घर में देखते हैं माल का ढेर लगा हुआ है, और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि ऐ कुरैश के लोगों, गवाह रहो, मैंने अपनी सारी दौलत मोहम्मद के नाम कर दी है अपनी खुशी से। और हजरत खदीजा वो खातून थी जो मक्का की बेहतरीन बिजनेस लेडी थी, उनके पास बहुत माल था, बहुत। और उन्होंने खुद निकाह के बाद वाला ही नहीं, निकाह के पहले वाला भी अपना जो माल था सब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर निछावर कर दिया, आपकी मदद में निछावर कर दिया। जब भी जो भी जरूरत रहती पूरी तरह से अपने माल से मदद करती और सबको गवाह बनाकर कह दिया मैंने अपनी खुशी से पूरा माल मोहम्मद को दे दिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम लेडीज गर्ल्स हैं, हमें कमाने का तसव्वुर रखते हैं, सोचते हैं अपने पैरों पर खड़े हो जाएंगे तो हम भी जॉब करेंगे, और जिन जो खड़े हैं जो लोग मैरिड हैं और वो जॉब में हैं तो उनका क्या तसव्वुर होता है कि हम सेल्फ डिपेंडेंट हो जाए, शोहर पे रोब गाड़ सके और उसको अपने पैर की जूती बना लें, इसलिए कमाते हैं। और जब कमाते हैं और खुदा नखास्ता शोहर से अगर ज्यादा आमदनी हुई, ज्यादा सैलरी हुई, तो फिर शोहर को तो कुछ समझते ही नहीं है, क्या कहते हैं तुम इतना कमाते हो, बहुत बड़ा काम है क्या, हम भी तो इतना कमाते हैं। अगर शोहर थका आ रहा है और एक कप चाय मांगे तो कहेंगी हम भी तो थके आ रहे, चले आ रहे हैं, चलिए तुम्हें चलो ना कहते। तो ये हम जो लेडीज हैं हम भी कमाने का तसव्वुर रखते हैं लेकिन उल्टा अपनी दौलत से अपने शोहर को राजी नहीं करने के लिए बल्कि अपनी दौलत से उसको पैर की जूती समझ लेते हैं। तो ये तरीका नहीं है, इस्लाम आपको कमाने की इजाजत देता है। अगर आप चाहें बिजनेस करना, आप चाहें कोई ऐसी जॉब करना जो शरीयत के दायरे के अंदर है तो बड़े शौक से आप कर सकती हैं। हजरत खदीजा की मिसाल आपके सामने है, लेकिन